সেটা হলো আমরা সকাল থেকেই এই এক্সপোতে রয়েছি। এক ধরনের অভাবনীয় বিদেশি ক্রেতা এবং চোখে পড়ার মতো বিদেশি ক্রেতা কিন্তু মেলায়। अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम बैक टू माई चैनल। होप आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। मेरा नाम स्मैन है, आप देख रहे हैं स्मैन रिएक्शंस। तो जी आज हम बात करेंगे बांग्लादेश डेनिम एक्सपो के बारे में। बांग्लादेश में जी ये एक्सपो जो है स्टार्ट हो चुका है। बड़ी तादाद में जो कंपनीज हैं, जो इंटरनेशनल कंपनीज हैं, वो बांग्लादेश में घूम फिर रही हैं। इस एक्सपो में इतनी ज़्यादा दिलचस्पी जो है शो की जा रही है। दुनिया की 400 अहम कंपनीज बांग्लादेश में इस एक्सपो का जो हिस्सा बन चुकी हैं। यहाँ पे जी बांग्लादेश की अगर डेनिम्स की बात करें, डेनिम जो जीन्स है उसकी बात करें, तो बांग्लादेश दुनिया में नंबर वन पे जी आ चुका है। लाइक यहाँ पे अगर हम इन पैंट्स की बात करें, तो दुनिया में हर एक शख्स जो है इन पैंट्स का इस्तेमाल करता है। और इसी बेस पे ठीक है, बांग्लादेश ने इस इंडस्ट्री को इतना ज़्यादा ग्रो किया है कि आज बांग्लादेश की डेनिम जो हैं वो बेस्ट डेनिम समझी जाती हैं, और दुनिया में बाकायदा उनको बहुत ज़्यादा बाय भी किया जाता है, और क्वालिटी वाइज भी एक अहम ठीक है प्रोडक्ट के तौर पे देखा जाता है। वेल यहाँ पे अब कंपनीज जितनी बड़ी तादाद में बांग्लादेश में आके एक्सपो का हिस्सा बन चुकी हैं। अभी मैं आप लोगों से ये रिपोर्ट शेयर करूँगी, रिपोर्ट आप लोगों ने पूरी देखनी है। इस बार मैं मज़ीद अहम किस्म की चीज़ें आप लोगों से शेयर करने वाली हूँ। वीडियो देखने से पहले अगर अभी तक आप लोगों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो मेरे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल पे क्लिक कर दें, ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ आप लोगों को सबसे पहले नोटिफिकेशन मिले। वीडियो को जी लाजमी लाइक कर दिया करें। आप लोग वीडियो लाइक करते हैं तो समय पता चलता है कि आपको वीडियो पसंद आ रही है। सो चलते हैं, देखते हैं वीडियो, लेट्स गो। राजधानी বসুন্ধরা কনভেনশন সেন্টারে চলছে দুদিনের বাংলাদেশ ডেনিম এক্সপো 2023। এবারে ডেনিম এক্সপোর যে লক্ষ্যমাত্রা নির্ধারণ করা হয়েছে সেটি $600 কোটি। আর এই এক্সপোতে 400টি প্রতিষ্ঠান অংশগ্রহণ করেছে। এ বিষয়ে আরও বিস্তারিত জানব। সহকর্মী জাবেদ আবদুল্লাহ আমাদের সাথে সরাসরি যুক্ত হচ্ছেন বিস্তারিত জানাতে। জাবেদ, ডেনিম আমরা কম বেশি সবাই পরে থাকি, এবং একই সঙ্গে দেখা যাচ্ছে বিদেশি যারা রয়েছেন তাদেরও এই ডেনিমের প্রতি একটি আগ্রহ রয়েছে, এবং বাংলাদেশি ডেনিমের সুনামও রয়েছে। এবারের যে এক্সপো, সেখানে আসলে কী পরিমাণ ক্রয়াদেশ মিলতে পারে, এবং একই সঙ্গে জানাবেন যে আর কী কী পণ্য এই এক্সপোতে পাওয়া যাচ্ছে? তন্ময়, এটি এবারের 14তম আসর বাংলাদেশ ডেনিম এক্সপো 2023। যদি আপনার মাধ্যমে দর্শককে একটু জানাই, সেটি হলো ব্যবসায়ীদের সঙ্গে আমরা কথা বলেছিলাম, তারা আমাদেরকে জানিয়েছে যে এবছরের ডেনিমের লক্ষ্যমাত্রা $600 কোটি। এবছরের প্রথম চার মাসে এরই মধ্যে প্রায় $95 কোটি লক্ষ্যমাত্রা কিন্তু পূরণ করেছে ব্যবসায়ীরা। তারা আশা করছেন যে আগামী দিনগুলোতে যে লক্ষ্যমাত্রা নির্ধারণ করা হয়েছে সেই লক্ষ্যমাত্রা পূরণ করা সম্ভব। যদি একটু বলি, সেটা হলো আমরা সকাল থেকেই এই এক্সপোতে রয়েছি। এক ধরনের অভাবনীয় বিদেশি ক্রেতা এবং চোখে পড়ার মতো বিদেশি ক্রেতা কিন্তু মেলায় রয়েছেন। তারা বাংলাদেশি তৈরি নানা ধরনের জিন্সের প্যান্ট, জগার্স, জিন্স, জিন্স ম্যান, জিন্স কিডস, লিঞ্জারি, এই নানা ধরনের জিন্সের যে পোশাকগুলো আছে সেগুলো কিন্তু তারা ঘুরে ঘুরে দেখছেন, কোয়ালিটি যাচাই করছেন, এবং একই সঙ্গে স্পটে থেকেই কিন্তু ক্রয়াদেশ দিচ্ছেন। তন্ময়, যদি আরেকটু বলি, সেটি হলো যে ইউরোপের প্রত্যেকটি পরিবারে একটি পরিসংখ্যানে দেখা গেছে যে 17টি করে জিন্স পোশাক রয়েছে। এবং আরও একটি তথ্য, একটি পরিসংখ্যান থেকে জানা যায়, সেটি হলো বিশ্বের 3 জনের 1 জন ব্যক্তি জিন্স পোশাক ব্যবহার করেন। এই পরিসংখ্যান থেকে বোঝাই যায় যে আসলে বিশ্বব্যাপী জিন্স ব্যবহারে কদর কতটা, এবং সেই ক্ষেত্রে বাংলাদেশের জিন্সের কদর কিন্তু বিশ্বের বাজার দখল করে রেখেছে। এরই মধ্যে ইউরোপীয় ইউনিয়ন, যুক্তরাষ্ট্র, মেক্সিকো, চীনকে ছাড়িয়ে কিন্তু বাংলাদেশের ডেনিম কিন্তু বাজার দখল করে আছে। ব্যবসায়ীদের সঙ্গে কথা বলেছে তারা আমাদের যে বিষয়টা জানিয়েছেন যে বাংলাদেশে 400টির মতো জিন্স উৎপাদনকারী প্রতিষ্ঠান রয়েছে। এরই মধ্যে মেলায় অংশগ্রহণ করেছে প্রায় 200টির মতো প্রতিষ্ঠান। তবে ব্যবসায়ীরা আশা করছেন যে পরিমাণ লক্ষ্যমাত্রা নির্ধারণ করা হয়েছে সেই লক্ষ্যমাত্রা এবারের এক্সপো থেকে
পূরণ করা যাবে। ব্যবসায়ীরা আরও যে বিষয়টি জানিয়েছেন সেটি হচ্ছে স্বল্প শ্রমের উপর নির্ভর করে শিল্পটি এগিয়ে যাচ্ছে না, মূলত আধুনিক প্রযুক্তি, বড় বিনিয়োগ, পরিবেশ বান্ধব কারখানার ফলে কিন্তু বিশ্বের যে বড় ক্রেতা জোট রয়েছে তারা কিন্তু এই বাংলাদেশ থেকে পোশাক ক্রয়ের ক্ষেত্রে আগ্রহ প্রকাশ করছেন। তন্ময়, এই ছিল আমার কাছে ডেনিম এক্সপো 2023 রিপোর্ট। আপ লোগো নে দেখি হ্যায় ইয়াহাঁ পে বাংলাদেশ কি তৈয়ার করদা জো প্যান্টস কি ডিফারেন্ট লাইক স্টাইল কি প্যান্টস হ্যায় ইসমে জি আগে সে ফটি হুই প্যান্টস ভি হোতি হ্যায় অর লাইক ডিফারেন্ট ডিফারেন্ট স্টাইলস হ্যায় হর এক স্টাইল জো হ্যায় বাংলাদেশ মে তৈয়ার হোতা হ্যায় অর ইয়াহাঁ পে ইয়ে সারে ফরেনার্স জো হ্যায় বাকায়দা বাংলাদেশ মে দিলচস্পি কে লিয়ে বাংলাদেশ মে বিজনেস কে লিয়ে যে বড়ে বড়ে জো ফরেন কম্পানিজ হ্যায় বাংলাদেশ মে इस एक्सपो का जी विजिट कर रही हैं और यहाँ पे बकायदा जो दिलचस्पी है वो शो की जा रही है। वेल बांग्लादेश की ये जो डेनिम है बहुत ही क्वालिटी वाइज अच्छी है और यहाँ पे डेनिम की तैयार करदा ना सिर्फ पैंट्स होती हैं बल्कि यहाँ पे जैकेट्स भी होती हैं और जैकेट्स भी डिफरेंट स्टाइल्स की होती हैं। यहाँ पे जो डेनिम की जो शर्ट्स होती हैं लेडीज़ शर्ट्स वो भी होती हैं, ठीक है, यहाँ पे जेंट्स की भी शर्ट्स होती हैं। सो इस टाइप की काफ़ी प्रोडक्ट्स हैं जो कि सिर्फ डेनिम जो है उसी से ही तैयार की जाती हैं। तो वेल यहाँ पे बांग्लादेश की जो डेनिम है उसको काफ़ी जो पज़ीराई है मिल रही है, उसको बाकायदा पसंद किया जा रहा है और काफ़ी बड़े बड़े ऑर्डर जो हैं बांग्लादेश को मिलने की उम्मीद है। वेल यहाँ पे ऑलरेडी बांग्लादेश ने अपना जो हदफ सेट किया था उसको तेज़ी से हासिल कर रहा है और बांग्लादेश यकीनी तौर पे उस हदफ से ज़्यादा जो है ठीक है एक्सपोर्ट का जो हदफ है डेनिम की एक्सपोर्ट का जो हदफ है उसको क्रॉस करके आगे जाएगा। और जैसे कि आप लोगों ने देखा है कि एक्सपोर्ट में डे बाई डे बांग्लादेश उसको इनक्रीज़ कर रहा है और बहुत बेहतर अंदाज में जो है परफॉर्म करता हुआ नज़र आ रहा है। पर बांग्लादेश बहुत अच्छे से जा रहा है, जाहिर सी बात है आप जब अच्छी प्रोडक्ट सेल करेंगे तो कंपनीज आपकी कंट्री में आएंगी, आपकी कंट्री में इन्वेस्ट करेंगी, आपकी कंट्री के जो प्रोडक्ट्स है वो बाय करेंगी। आप लोग क्या कहेंगे इसके हवाले से, आप लोगों का क्या कहना है, आप लोग जो भी कहना चाहते हैं बता सकते हैं कमेंट सेक्शन में। वीडियो को जो आप लोगों ने लाजमी लाइक करना है, लाइक का बटन सामने उसे जल्दी से क्लिक कर दें। वीडियो को लाजमी शेयर करना है अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ। मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ मेरे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल पे क्लिक कर दें ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूं आप लोगों को सबसे पहले नोटिफिकेशन मिले। अगर आप लोग मुझे फॉलो करना चाहते हैं तो आप मेरा व्हाट्सएप का ग्रुप है वहाँ पर मुझे ज्वाइन कर सकते हैं। आई विल सी यू गाइस टिल देन, टेक केयर, हाफिज़, बाय बाय। लाइक करना है लाइक का बटन सामने उसे जल्दी से क्लिक कर दें। वीडियो को लाजमी शेयर करना है अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ। मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ मेरे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल पे क्लिक कर दें ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूं आप लोगों को सबसे पहले नोटिफिकेशन मिले। अगर आप लोग मुझे फॉलो करना चाहते हैं तो आप मेरा व्हाट्सएप का ग्रुप है वहाँ पर मुझे ज्वाइन कर सकते हैं। आई विल सी यू गाइस टिल देन, टेक केयर, हाफिज़, बाय बाय।